पहिले सगळ्यात पहिले तुमच्या गाडीमध्ये ज्यावेळी टाकलं, त्या सगळ्यात तुम्हाला काय फरक जाणवला त्याच्यामध्ये? फायरिंगचा फरक जाणवला, पिकअप एकदम कंप्लीट है। ब्रांड का नाम आपको याद है? GRO। GRO आपने डाला था, ठीक। कितने किलोमीटर में बदला आपने उसको? किलोमीटर नहीं, हॉर्स। कितने का आवर्स। पहली बार 300 हॉर्स में बदला। 300 में पहली बार, और दूसरी बार? दूसरी बार अभी चल रहा है, 450 घंटा हो गया। 450 घंटा हो गया चल रहा है। अच्छा, 450 घंटे के बाद आप इसको चेक किए हैं? चेक किए। अच्छा ठीक है, मैं मैकेनिक से पूछ लूँ फिर। आपको क्या लग रहा है 450 घंटा चलने के बाद क्या हालत है? सही लग रहा है, और 50-60 चल सकता है। चल सकता है, लेकिन अगर ये 50 तक और आप कह रहे हैं, लेकिन अगर ये 400 तक चलाएं तो इसकी स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। अच्छी रहेगी। मतलब कस्टमर को बोल सकते हैं कि आप 400 किलोमीटर तक इसको रिकमेंड कीजिए। 400 घंटा 400 घंटे तक। और आपको ये महसूस हो रहा था कि साउंड में कुछ फर्क पड़ गया है गाड़ी का जो पहली बार? नहीं, अभी डाला तो फर्क पड़ता है एकदम। डाला तो एकदम फर्क पड़ता है। अभी सेठ ने बोला था, पहली बार सेठ ने बोला मेरे को डाल लो, हाँ एकदम फर्क पड़ेगा। हाँ। तो डाल दिया पहली, फिर दूसरी बार मेरे को पहली बार अच्छा लगा तो दूसरी बार मैंने यही डाला। अभी इंजन में क्लीनिंग में क्या फर्क है? पहले से ज़्यादा क्लीनिंग हो गया इंजन, या आपको और क्या फर्क लग रहा है? कुछ साउंड में फर्क वापस डाला ना तो पहले से फर्क है इसमें। पहले से फर्क और इंजन क्लीनिंग में उसका फर्क नहीं, पिकअप एकदम फर्क पड़ा? और उसमें माइलेज में कुछ फर्क पड़ा? नहीं, माइलेज का डीजल का फर्क नहीं, लेकिन ये पिकअप जो होता है वो फर्क है सब। चलिए, थैंक यू सो मच। थैंक यू।